ये लक्की बम्बू प्लांट का कांच है और लक्की बम्बू प्लांट है। इस लक्की बम्बू प्लांट को घर में ज़रूर लगाएं और लगाने के बाद 1 हफ्ते में पानी इसका चेंज करते रहें। कभी लक्की बम्बू प्लांट आपका ख़राब नहीं हो सकता है। लक्की बम्बू में नीचे पत्थर डालें, उसके बाद पानी भरें और हफ्ते में 1 बार चेंज करें। और इसे एसी के पास मत रखें ज़्यादा, जहाँ ज़्यादा वैसा गर्म हवा लगती हो उस जगह पे मत रखें। ठंडी जगह पे रखेंगे इंडोर में तो बढ़िया चलेगा, टेबल पे या सही जगह पे।